अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, एक बार फिर से मैं डॉक्टर अनीस अख्तर हर्बल क्लिनिक चैनल पर आपका स्वागत करता हूं। उम्मीद है कि आप लोग खैर व आफ़ियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको तमाम बलाओं से महफूज रखे। बाद सलाम व दुआओं के आज मैं आपको जो नुस्खा बताने वाला हूं वो बहुत ही साधारण है, लेकिन काम करने में बहुत ही उत्तम है। जी हाँ दोस्तों, आज इस एपिसोड में मैं आपको नुस्खा बताने वाला हूँ। ज़रूरत के हिसाब से मैंने इसको चुना है, क्योंकि सर्दी बढ़ रही है। बूढ़े बच्चे जवान सभी खांसी ज़ुकाम इस तरह की चीज़ों से पीड़ित हो गए हैं। डॉक्टर के पास जाने से पहले अगर हल्की खांसी वगैरह आ रही है, बहुत ज़्यादा तेज़ बुखार नहीं है, जकड़न है, तो इस नुस्खे जो चंद नुस्खे मैं बताऊंगा आप इस्तेमाल करें। यकीन जानें कि ये नुस्खे अभी भी काम करते हैं। लोगों के दिलो दिमाग में पता नहीं क्या आ गया है कि वो सोचते हैं कि डिब्बी बंद दवा या सिरप अगर उनको दे दिया जाए तो वही काम करते हैं। मेरे भाई बहनों, अगर आप देखें तो अच्छी खासी मात्रा में सिरप जो इस वक्त मार्केट में मौजूद है, आयुर्वेदिक यूनानी सिरप है और खूब धड़ल्ले से बिक रहा है और लोग महंगा महंगा ख़रीद रहे हैं। खैर, इसको ज़्यादा लंबा ना करते हुए मुद्दे पर आता हूँ और मैं आपको पहले एक पाउडर का नुस्खा बताता हूँ। उसको बना के रख लें। बहुत ही मुजर्रब रामबाण नुस्खा है और आयुर्वेद में शीतोपलादी चूर्ण के नाम से मशहूर है। नुस्खे में 5 दवाएं हैं बस। दवा नंबर 1, दालचीनी 5 ग्राम, छोटी इलायची के दाने 5 ग्राम, पीपल 10 ग्राम, वंशलोचन या वंशलोचन 20 ग्राम और मिश्री 80 ग्राम। इसमें सारी चीज़ें बड़ी आसानी से मिल जाएंगी, आपके किचन में मौजूद हैं। सिर्फ पीपल और वंशलोचन ये 2 चीज़ें पंसारी के यहाँ मिलेंगी, आप ले लीजिए। बहुत अनमोल नहीं है, बहुत ही साधारण और कम कीमत पर मिलने वाली। सबको पीस डालें, मिश्री को अलग पीसें। इन दवाओं को कूट के खूब महीन छान के या बूटी मिक्सर में किसी में पीस पास के और मिश्री को भी पीस लें। बस सबको मिला के रख लें। ये हो गया शीतोपलादी चूर्ण। अब इसको एक आधा चम्मच सुबह, आधा चम्मच शाम इस्तेमाल करें, या इसके साथ मैं एक सिरप बता देता हूँ, उसको आप बना लें। शरबत माने सिरप होता है। अदरक का रस 10 ml यानी 2 चम्मच के करीब, तुलसी का रस ये भी 10 ml, शहद 10 ml और मिश्री 10 ml। इसको अब इसकी मात्रा आप बढ़ा सकते हैं, सबको 20-20 भी कर सकते हैं। बहरहाल सब बराबर रहेंगे। इनको सबको मिला के आपस में रख लीजिए। ये आपका एक बेहतरीन शरबत सिरप तैयार हो गया है। शीतोपलादी चूर्ण जो अभी मैंने बताया है और ये शरबत दोनों, यानी कि आधा चम्मच वह चूर्ण और 1 चम्मच यह सिरप सुबह शाम या सुबह दोपहर शाम दें। परवरदिगार ने चाहा, ईश्वर की मर्जी हुई तो जो खांसी है, बलगम है, सब में आराम मिलेगा। बुखार में भी आराम, हल्के बुखार में भी आराम मिलेगा। ये एकदम मुजर्रब, बहुत ही कारगर और अमल में लाने वाला नुस्खा है। उम्मीद है कि ये साधारण आपको लगा होगा और इसको बना के इस्तेमाल करें। इसका काम असाधारण है।
फ़ायदा उठाएं। अब आखिर में मैं आपसे वही बात कहता हूँ भाइयों बहनों, बड़ी मुश्किल से चुन चुन के कई किताबें पढ़ पढ़ के खोज खाज के लाता हूँ, आप लोगों के लिए बनाता हूँ। इसको चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।